क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है, बड़ा ही मजेदार क्वेश्चन है। कहता है कि एक नाव को धारा के विरुद्ध 10 किलोमीटर जाने में, अच्छा ये बताओ, अगर हमको विरुद्ध में बोला कि 10 किलोमीटर जाना है और बोलता है कि धारा के साथ में उसे 25 किलोमीटर जाना है और इन दोनों में समय लगता है उसको 5 घंटा, बताओ 5 घंटे को 1 घंटे में कन्वर्ट कर दे तो क्या स्पीड आ सकता है? 5 घंटे में 10 किलोमीटर तो 1 घंटे में कितना, तो 2 किलोमीटर। इसका स्पीड आ गया जी 2 किलोमीटर प्रति घंटा। वही 5 घंटे में 25 किलोमीटर तो 1 घंटे में 5 किलोमीटर आ गया जी 5 किलोमीटर प्रति घंटा। अब बताओ, बन गया जी क्वेश्चन। स्पीड है 2 किलोमीटर पर आवर, 5 किलोमीटर पर आवर, दोनों को आपस में जोड़ेंगे तो आ जाएगा 7 और 7/2, मतलब 3.5 किलोमीटर पर आवर। ये किसका चाल है? तो नाव का चाल है। पूछ रहा है क्या क्वेश्चन में? धारा का चाल। तो बताइए, इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे और धारा का चाल आ जाएगा 1.5 किलोमीटर पर आवर, बिना किसी फॉर्मूले के। बन गया जी आपका क्वेश्चन।